यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब जरूर करें ताकि सबसे पहले नए वीडियो पोस्ट की जानकारी, बेल नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आइए वीडियो देखना शुरू करते हैं। हमारा CPU प्लस CCTV टीटी की आवाज़ कर रहा था और हमें देखना था कि इसमें क्या फॉल्ट है, तो इसके लिए DVR और ये CPU प्लस का हमारे फ्रंट DVR का फ्रंट व्यू देख सकते हैं आप। आइए देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम थी आज। ये हमारा CPU प्लस का कैमरे का बॉक्स है जिसके अंदर DVR और हार्ड डिस्क वगैरह और पावर के लिए SMP लगा रहता है। इसमें जो है बीप की आवाज़ आ रही थी लगभग 3-4 बजे रात से ही। इसको हमने नोटिस किया, पहले तो हमने बंद कर दिया, इसको समझ में नहीं आया हमें क्या दिक्कत है। फिर हमने एक एक करके इसे कनेक्शन खोल दिए। येलो कनेक्टर देख पा रहे होंगे आप, और इसके पावर कनेक्टर को भी निकाल दिया और लाइन की वायर को भी निकाल दिया। ये ब्लू कलर की लाइन की वायर है आपकी, ठीक है। और पावर को ऑफ कर दिया हमने यहाँ से। और उसके बाद हमने इस बॉक्स को, जिसको हम DVR और इनबिल्ट इसके अंदर हार्ड डिस्क रहता है, ये हार्ड डिस्क दिखाई दे रहा है आपको, तो इसको ओपन कर लिया है और इसको हम चेक करेंगे इसमें क्या दिक्कत है। वैसे बीप की आवाज़ का 99% रीजन जो है आपका हार्ड डिस्क जो ख़राब हो जाना होता है, तो मैं आपको बताऊंगा, आप जुड़े रहिए मेरे साथ। ये हमने इस बॉक्स को ओपन कर लिया है, दो इसके साइड में पेज थे, इसको खोल के, और ये हमारा पेज ये रहा, और इस बॉक्स की कवर को बाहर निकाल लिया है। और ये हमारा हार्ड डिस्क लगा हुआ है जो इनबिल्ट है, इसके अंदर माउंट किया गया है। और ये साटा केबल है जिसके सहायता इसको कनेक्ट किया गया है। और ये इसके जो है पावर 12 वोल्ट तो 24 वोल्ट सप्लाई, और ये देख सकते हैं। अब इसको हम एक्सटर्नल सप्लाई देंगे। सप्लाई देने के बाद अगर हम देखेंगे इसमें अगर आपका रोटेट होने की आवाज़ आ रही है तो इसका मतलब ये ठीक है, अदरवाइज़ ये ख़राब है। करती है ऑन, और इसके जो पावर कनेक्टर को लगा दिया हमने, SMP के थ्रू ARS सप्लाई आ रहा है। और ये देखिए इसमें LED ग्लो करने लग गया हमारा। ये इसके लिए मैंने कनेक्ट किया था कि पता लगे। लाइन केबल वाली वो है LED आपकी। और ये देखिए इसमें हमारा जो है LED ग्लो कर रहा है, ये DVR का। और हमने हार्ड डिस्क को टच करके चेक कर लिया है, हार्ड डिस्क में कोई भी रोटेशन या मूवमेंट वगैरह नहीं है। ये ऊपर भी हमारा लेंस सिग्नल आ रहा है। ये क्लियर करता है कि हमारा जो है, जैसे कि मैंने बताया था आपको, 99.99 केसेस में क्या होता है, आपका हार्ड डिस्क जो है ख़राब हो जाता है, एरर मोड में आता है, तो भी इस हार्ड डिस्क को रिप्लेस करके देखना पड़ेगा। ये DVR के पैनल से बैक साइड में हमने हमारे 4 बोल्ट लगे हुए थे, इसको ओपन कर लिया है। और ये देखिए इस बोल्ट को ये ओपन करके हमारा जो है DVR अलग हो गया है। ये देखिए जिसके साटा केबल निकल जाता है, ये देखिए बाहर निकल गया। और आपका ये पावर कनेक्टर, यही पुशपिट होता है, यही बाहर निकल गया। और ये हमारा स्पेयर DVR हार्ड डिस्क, इसको हम रिप्लेसमेंट के लिए लेके जाएंगे। ये हमारा 2 टेराबाइट का था और इसकी लगभग 2 साल की वारंटी थी। हमने इसको 11 महीने 2024 में इंस्टॉल करा था, तो मैं इसको बदल दूंगा और इसको वापस फिट कर देंगे हम, जिससे कि हमारा कैमरा लाइव में चलता रहे, रिकॉर्ड नहीं करेगा। DVR से हमने कनेक्ट कर दिया है। ठीक है, इसके बाद हमने ये पावर कनेक्टर से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। और ये इसका जो है HDMI कनेक्टर कनेक्ट कर दिया, जो कि हमारे टीवी को जा रहा है। और इसका लास्ट हमने ये लाइन कनेक्टर भी इसका कनेक्ट कर दिया, ठीक है। आप देख सकते हैं सारे कनेक्शन ओके हो गया हमारा। फिर इसको हम पैक कर देंगे।
ये कर दिया हमने कनेक्शन ऑन। और हमने टेम्परेरी बॉक्स को बंद कर दिया है और अभी हम इसे देखेंगे व्यू आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और ये हमारा जो है देखिए नो डिस्क का एरर आ गया और इसके पीछे व्यू सारा क्लियर है। मैं आपको दिखाता हूँ, अभी मैं इसको क्लियर कर दूंगा माउस की हेल्प से। ये आप देख सकते हैं लाइव व्यू आ रहा है हमारे कैमरे का, हम लाइव देख सकते हैं लेकिन रिकॉर्ड नहीं करेगा क्योंकि नो डिस्क का मैसेज आया था जिसको हमने क्लियर कर दिया है। और हमारा जो है डीवीआर बार बार हमें बीप की सहायता से मैसेज देता रहेगा कि इसमें हार्ड डिस्क नहीं है और डिस्क एरर डिटेक्ट हुआ था इसको। ये हमारा जो है अलार्म है, ये अलार्म, ये हमने इसका पैटर्न बनाया और ये अलार्म देखिए बीप की आवाज़ बंद हो चुकी है। हमने अलार्म को एक्नॉलेज कर लिया। पहले क्या है स्टिकर के कारण जो है हमें ये हमारा टीवी का जो है अपर राइट कॉर्नर दिखाई शो नहीं कर रहा था, इसके वजह से एक्नॉलेज नहीं कर पा रहे थे। और एक बार जब अलार्म एक्नॉलेज हो गया है तो अलार्म बंद हो गया और लाइव में देख सकते हैं क्योंकि आपका ये हार्ड डिस्क है, ये आपकी कंपनी के थ्रू ब्रांड में जाएगा, ब्रांड से वापस आएगा। जब तक हमें लाइव भी देखना तो देख सकते हैं। थैंक यू।